वाले हाँ लगेगा कि भैया तुमसे ना हो पाएगा, लेकिन वहीं पे गलत सीन हो जाते हैं। खैर तो वो फिलहाल के लिए यहीं फैक्ट्री पे उतरे हैं। फैक्ट इसको कहते क्या है मेरे को नहीं पता, कोई महंगा सा अंग्रेजी का शब्द होगा। मैं फैक्ट्री बोलने लगता हूँ। खैर तो वो यहाँ पे उतर के मैं बंदूक उठाता हूँ और आगे चल देता हूँ शॉटगन लेके। अच्छा यहाँ पे यहाँ पे आगे चल ले भाई। दूसरा भी है चल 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 अटैच कर।